We are live now. Good morning, everyone. On behalf of Santaji Mahavidyalaya and Dayanand Aryakana Mahavidyalaya, I, Sujata Chakravarti, welcome you all to the online certificate course on compulsory English, 5th SEM, prescribed by RTM Nagpur University, Nagpur. This is a joint venture of the departments of English of the two colleges, Santaji Mahavidyalaya and Dayanand Aryakana Mahavidyalaya. Today is the fourth day of our course, and we have amongst us a very an expert from RTM Nagpur University, Dr. Priya Vanjari, who, before I embark on her formal introduction, I would like to say a few words about my association with her and what I know of her. Our association goes back a long way, we can say more than 20 plus years. And what I know of her, she's a very warm human being, a wonderful person to know. And she's also very well known for her culinary skills. She is very... And now I will give you her formal introduction. Dr. Priya Vanjari at present is the principal and head department of English, Santaji Mahavidyalaya, Nagpur. She has a rich teaching experience of 21 years. She is a member of the Board of Studies of English, RTM Nagpur University, Nagpur. She is co-founder of Senecal, which is a peer-reviewed annual journal of English, and has authored three books: The Fictional World of Shobha De, Understanding Feminism, Philosophy, Waves and Achievements, and Diaspora in the novels of Jhumpa Lahiri, Amitav Ghosh, and Salman Rushdie. She has received an international recognition from the Indian Achievers Forum in collaboration with India Thai Chamber of Commerce in 2011. And she has also received Bharat Siksha Ratna Award presented by Global Society for Health and Educational Growth for Excellence in Academics. Many scholars are doing research under able guidance, and three have been awarded PhD degree. And three more have submitted their thesis. And her academics and research work include cultural studies, feminism, diasporic studies, and Indian writing in English. An inherent desire to write on the Punjabi author and poet Amrita Pritam is due to her own Punjabi background, which is the outcome in the book form. And now, I would like you to meet the resource person herself, and for further talk, I hand over the day's proceedings to Dr. Priya Vanjari, who will now share a screen and talk about Kabuliwala. Thank you, Dr. Sujata. Good morning to all who have logged in. Dear students, I'm going to take a very interesting short story today, the Kabuliwala. Let us see. Rabindranath Tagore and his short story is going to be presented by me today. We are in a midst of online course of compulsory English, semester 5, prescribed by RTM Nagpur University. And with Kabuliwala, we can move ahead and see what exactly
Am I audible? Yes, ma'am. Yes. Introduction to the writer. Kabuliwala is by Rabindranath Tagore. And as per India's first Prime Minister, Jawaharlal Nehru, who wrote in Discovery of India, that Tagore and Gandhi have undoubtedly been the two outstanding and dominating figures in the first half of the 20th century. Rabindranath Tagore was an icon by himself in our Indian culture. He was a poet, philosopher, musician, writer, and educationist. He became the first Asian to become Nobel laureate when he won the Nobel Prize for his collection of poems Gitanjali in 1930. He was popularly known as Gurudev by all, and his songs as Rabindra Sangeet. Two songs from his Rabindra Sangeet are now the national anthems of India and Bangladesh. As we all know, the Jana Gana Mana. The national anthem is taken from Tagore's song Bharato Bhagya Bidata, which was first published in 1905 in an issue of Tattva Bodhini Patrika. And as we move ahead, we see that about the story which we are going to take, Kabuliwala, it is set in the busy town of Kolkata of the 20th century. It is a story of affection that develops between a middle-aged Afghan trader and a five-year-old Bengali girl, Mini. Hum thoda sa background samajh lete hai, students, kyunki I know very well that BA fifth sem students need a blend of both Hindi and English. Thodi si story ka background samajhne ke baad, we'll go into details. But actually, Kabuliwala ke main characters ka thoda brief introduction is very necessary. Because Kabuliwala is the main person, then the story is universally applicable as the Afghan trader, which is mentioned in the story, is like each one of us seeking love when separated from loved ones. We are all seeking each other's companionship and love when we are far from our family members. The story is widely anthologized and has been made into three major film versions down the years. Mini is the main character of the story, a small five-year-old girl. She's very talkative, inquisitive, and energetic five-year-old girl. जैसे पांच साल की बच्ची रहती है, बहुत ज़्यादा बातों की शौकीन. उनके फादर का ऐसा, who is also the narrator of the story, वो हमेशा अपनी बेटी को डिस्क्राइब करते हुए यही बताते हैं कि वो टॉकेटिव है. एक साल में उसने बोलना शुरू किया और उसके बाद कभी रुकी नहीं. She is so talkative. एक के बाद एक काउंटर क्वेश्चंस में शी बिलीव्स इन आस्किंग हर फादर और मदर. इन दोनों के इसमें मदर ऑलवेज एस्केप्स बिकॉज उनको थोड़ा सा ऐसा लगता है कि शी इज वेरी टॉकेटिव, बट फादर गिव्स अ वेरी पेशेंट हियरिंग टू वॉट एवर शी हैज टू से. एंड दैट इज व्हाई वी हैव शोन इन द स्टोरी बाय रविंद्रनाथ टैगोर दैट शी इज वेरी क्लोज विद द फादर, प्रिफरिंग हिम इंस्टेड ऑफ अ शॉर्ट टेम्पर्ड मदर हु फ्रीक्वेंटली स्कोल्ड्स हर फॉर talking too much and asking too many questions. अब सबके अपने अपने preferences रहते हैं. यहाँ मिनी का प्रेफरेंस अपने फादर के लिए बताया गया है क्योंकि रीजन ऐसा है, मिनी को ऐसा लगता है कि फादर उसकी बातें सुनते हैं, फादर उसकी बातों को एनकरेज करते हैं या जवाब देते हैं. तो फादर इज अ राइटर बाय प्रोफेशन एंड ही इज इन द मिड्स ऑफ अ लॉन्ग नॉवल. एंड वाइल डूइंग दिस, फादर की स्टडी में आ जाना, आके एकदम से बोलना और उनके साथ हैंग करना मिनी को बहुत पसंद है. उसके कुछ बिलीव्स है जो हमको बहुत ज्यादा अच्छे लगते हैं. हर बिलीव्स इज रामदयाल जो डोरकीपर है उनका, ऑलवेज क्रो को के प्रोनाउंस करके क्रो बोलता है, और भोला करके उनका कोई है हेल्पर, वो हमेशा मिनी को क्या कन्विंस करता है कि देयर इज अ एलिफेंट इन द क्लाउड्स ब्लोइंग वाटर आउट ऑफ हिज ट्रंक एंड दैट इज व्हाई इट रेन्स. This is a belief of a young five-year-old girl, जिसको लगता है भोला के बोलने से, और वो अपने फादर से confused state में पूछती है, is it true father कि भोला बोलता है कि elephant है clouds में and उससे हमको बारिश मिलती है. Inside Kabuliwala's bag, of course, the Kabuliwala story is circled around the main character Kabuliwala. उसके पास एक bag है और वो bag में हमेशा उसके पास गुडीज है. बट वॉट मिनी यूज टू थिंक कि उसमें उसके जैसे दो तीन बच्चे कैद है,
काबुली वाला बच्चे उठाने वाला एक आदमी है ऐसा मिनी को लगता था। उसका ये बिलीफ कैसे करेक्ट होता, यही ये स्टोरी अनफोल्ड होगी, तो वील सी अहेड। शी कोरिलेट्स द एलिफेंट फ्रॉम काबुली वाला'स बैग विद द वन, एंड हाँ, जब काबुली वाला उसको कन्विंस करता है कि मिनी बच्चा मेरे बैग में एक एलिफेंट है छोटा सा, जो हम अभी इमेज देख रहे हैं ना, क्यूट सा, और इसको अपन एलिफेंट को लेके मैं हर जगह जाता हूँ, तो उसको ऐसा लगता है शायद ये वही बेबी एलिफेंट है जो बादलों में बैठ के वॉटर ब्लो करता है, एंड वी गेट द रेन्स। मिनीज फादर इज द स्टोरीज फर्स्ट पर्सन नैरेटर। द इवेंट्स ऑफ द स्टोरी लार्जली टेक प्लेस इन द नैरेटर स्टडी एंड जस्ट आउटसाइड हिज हाउस। द नैरेटर इज अ राइटर, एज आई टोल्ड यू ऑलरेडी, एंड इज वर्किंग ऑन हिज नॉवल व्हेन द स्टोरी स्टार्ट्स। व्हाइल द नैरेटर्स वाइफ फाइंड मिनीज कॉन्स्टेंट चैटर टायरिंग, द नैरेटर लव्स टू लिसन टू हिज डॉटर्स प्रैटल अवे अबाउट ऑल सॉर्ट्स ऑफ टॉपिक्स। एक फादर और डॉटर का एस्टेब्लिश रिलेशन, बहुत ही प्यारा रिलेशन ये स्टोरी में बताया है। फादर्स आर वेरी फॉन्ड ऑफ डॉटर्स एज वी ऑल नो, बट 5-year-old मिनी, इवन इफ शी आस्क अ क्वेश्चन टू हर फादर, फादर व्हाट रिलेशन इज मदर टू यू इन द स्टार्टिंग ऑफ द स्टोरी, तो फादर इज ऑल्सो वेरी मच वरीड। शी इज आस्किंग सो मेनी क्वेश्चन, माई डियर लिटिल सिस्टर इन द लॉ, ऐसा करके फादर को उसको मिनी को आंसर करके टैक्टफुली हैंडल करना आता था। एंड ही ऑलवेज यूज टू से गो एंड प्ले विद भोला मिनी, आई एम बिजी, बट शी ऑलवेज यूज टू हैंग इन हिज स्टडी एंड जस्ट बिसाइड हिज फीट, प्लेइंग ऑल ओवर थ्रू आउट द डे। अब हम जब आगे बढ़ते हैं तो स्ट्रीट में एक दिन जब काबुली वाला आता है, काबुली वाला का डिस्क्रिप्शन ऐसा है, अफगान ट्रेडर है, मर्चेंडाइज लेके आता है इंडिया में, और उसके पास बहुत सारी ड्राई फ्रूट्स और ऐसी चीजें रहती है जो वो लोगों को बेचता है, हो सकता विंटर वेयर, कुछ शॉल्स, इस टाइप की भी चीजें काबुली वाले के पास रहती, बट कैरिंग ऑल दीज थिंग्स हैज अ ह्यूज झोला टाइप थिंग विद हिम, बैग ह्यूज, और उससे ऐसा है ना, उसको ऐसा अपियर होता है कि थोड़ा सा अफगानी अटायर है, ढीला ढाला पठान सूट है। सो वंस व्हेन ही arrives in the street, इसकी curiosity रहती है, काबुली वाला excitement में उसके पीछे पीछे दौड़ती है, but the moment he appears in their hallway or in their corridor, she becomes a bit frightened और अपनी मम्मी के पीछे जाके ना छुप जाती है। The main thing is she is timid at heart, she wants to explore everything, उसको हर चीज में interest है, inquisitiveness है, पर थोड़ी सी जैसे साधारण उसके एज के बच्चे रहने चाहिए, रिस्ट्रिक्टेड, डरे हुए, सहमे हुए, वैसी ही मिनी का नेचर है। इसीलिए उसका चैटर और उसका एनकरेजिंग फादर हमेशा उसको उस हिसाब से ही देखने की कोशिश करता है। इसीलिए यहाँ पे दिया है, मिनी शाय एंड अफ्रेड ऑफ द काबुली वाला एट फर्स्ट, बट विद नैरेटर्स एफर्ट्स टू गेट रिड ऑफ हर फॉल्स फियर, रहमत एंड मिनी ग्रेजुअली स्ट्राइक अप अ फ्रेंडशिप। इंट्रोडक्शन टू स्टोरी में यह भी दिया हुआ है कि काबुली वाला इज सेट इन द बिजी टाउन ऑफ कोलकाता ऑफ द 20th सेंचुरी, एंड इट इज डिपिक्टिंग द अफेक्शन दैट डेवलप्स बिटवीन अ मिडल एज अफगान ट्रेडर रहमत खान एंड मिनी, बट खान हैज लेफ्ट हिज डॉटर रबिया बिहाइंड इन अफगानिस्तान एंड कम्स टू अर्न अ लिविंग इन फार अवे कोलकाता। इन द टाउन ही मीट्स दिस 5-year-old गर्ल एंड अ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड ऑफ फ्रेंडशिप इज डेवलप बिटवीन देम। फर्स्ट उसको देख के काबुली वाले का बैकग्राउंड इसलिए बताना जरूरी था कि मिनी में वो कुछ हो सकता है, फेमिलियर फेस, फेमिलियरिटी, कुछ अपनापन दिखता है। इसीलिए जब वो अंदर आने के बाद मिनी डर के मारे अपनी मम्मी के पीछे छुप जाती है, तो उसके फादर को लगता है, वो मिनी को बुलाते हैं एंड ही ट्राइज टू गेट रिड ऑफ अ फॉल्स फियर, डरो मत, उससे डरने की जरूरत नहीं थी, बट ही हैड सम सॉइल्ड क्लोथ्स, पठानी सूट, ढीला ढाला, मे बी अ बिग टर्बन ऑन हिज हेड, विच मेक्स मिनी अ बिट वेरी ऑफ हिम। सो इनिशियल फियर ग्रेजुअली डेवलप्स इनटू अ फ्रेंडशिप। बीइंग वेरी काइंड एट हार्ट, द नैरेटर गिव्स रहमत मनी फ्रॉम मिनीज वेडिंग फंड। ये हम बाद में देखेंगे, ये नैरेटर कैसे उसको इस तरीके से देखता है। अब हम काबुली वाले का थोड़ा सा अटायर भी देख लेते हैं जो तुम्हारे स्क्रीन पे सामने दिख रहा है, एंड उसका बैकग्राउंड भी। काबुली वाला इज फ्रॉम काबुल,
His real name is Rehman Khan. He works as a peddler in India. Merchant है, peddler, because वो पैदल पैदल चल के अपना सामान बेचता है और साल में एक बार वो काबुल वापस जरूर जाता है उसकी फैमिली को विजिट करने के लिए, वाइफ और छोटी सी बच्ची को मिलने के लिए. अपने कोर्स ऑफ सेलिंग गुड्स में ही रीचेस द हाउस ऑफ द राइटर. राइटर के घर एक दिन वो पहुंच जाता है क्योंकि मिनी उसको आवाज देती है, और जब मिनी आवाज देने के बाद उसके तक नहीं पहुंचती तो काबुली वाला खुद बोलता है, सर एक छोटी सी बच्ची थी उसको जरा आप बुलाएंगे. उसको डिसअपियर देख के ही फील्स दैट देयर इज अ स्मॉल गर्ल इन दिस हाउस हु हैज कॉल्ड हिम एंड ही वांट्स टू मीट दैट लिटिल गर्ल. सो व्हेन द टू बोथ ऑफ दोस दीज टू मेन कैरेक्टर्स मीट लाइक मिनी एंड द काबुली वाला, फर्स्ट स्टेज ऑफ फियर, धीरे धीरे वो आती है सामने और अंदर चली जाती है. ये इनकी पहली मीटिंग हमको लेसन में डिस्क्राइब की है. आगे बढ़ते हैं, काबुली वाला उसको नट्स और रेसिन्स देने की कोशिश करते हैं क्योंकि उसके पास वही है, वही बेचने आया है, नट्स एंड कुछ किशमिश, कुछ पिस्ता, इस टाइप की चीजें उसके झोले में है. तो मिनी लेती नहीं है, टेम्प्ट नहीं होती है और अपने फादर को क्लोजली पकड़ के खड़ी हो जाती है क्योंकि उसको लगता है कि ये आदमी की झोली में ये जो इतना बड़ा झोला लेके घूम रहा है कुछ तो भी अलग चीज होनी चाहिए, समथिंग डिफरेंट. एंड शी हैज अ बिलीफ, उसकी बिलीफ मैंने स्टार्टिंग में बताई, शी हैज अ बिलीफ दैट ये झोले में उसके जैसे तीन चार बच्चे हैं और वो बच्चे उठाने वाला आदमी है. बट दिस वॉज देयर फर्स्ट मीटिंग. और ये राइटर अपने आप इतने अच्छे से मिनी के फादर बताते, फर्स्ट मीटिंग ऐसी होने के बाद वन फाइन डे ही फाइंड्स कि काबुली वाला इज सिटिंग प्रिटी कंफर्टेबली इन हिज हाउस जस्ट मिनी उसके बाजू में, एंड बोथ आर हैविंग अ वेरी गुड टाइम लाफिंग, लिसनिंग टू हर टॉक्स, स्मॉल टॉक्स, छोटी छोटी बातें उसकी, और दोनों में एक बॉन्ड ऑफ फ्रेंडशिप दिख रही थी. तो राइटर हिमसेल्फ इज वेरी मच एस्टोनिश, ये कैसे हुआ भाई, पहली मीटिंग में तो वो उसके पास आना भी नहीं चाहती थी, उससे दोस्ती भी नहीं करना चाहती थी. तो हमको यहाँ पे थोड़ा सा ना स्टोरी में थोड़ा सा डाउट आता, कहीं सच में तो बच्चे उठाने वाला तो नहीं है, कहीं सच में तो इसका कुछ और तो नहीं है, या तो फिर उसकी मम्मी का जो एक डाउट रहता है. मिनीज मदर इज इंट्रोड्यूस्ड वेरी रेयरली इन टू और थ्री सेंटेंसेस. She has always a reservation about people coming to her house. उसको ऐसा लगता है कि लोग मेरे घर में जो भी स्ट्रीट से आ रहे सब थीव्स है, सब चोर है, सब ऐसे कुछ तो भी अलग टाइप के गुंडास है. ये बिलीफ रख के उसकी नैरेटर की वाइफ अपनी मिनी की मम्मी हमेशा रखती थी. तो काबुली वाले से भी वो थोड़ी सी झिझकती थी, उनको ऐसा लगता था कि दिस काबुली वाला मस्ट बी ओके, not very familiar with Mini, not very in a close friendship with Mini. इसीलिए जब मैं अगर काबुली वाले को उसके साथ मिनी के साथ देख के उसका patiently year करते हुए देखता हूँ, as a writer बोलता है, I see that Mini's hand is full of the raisins and the nuts which Kabuli wala had given. And when seeing this, I thought that I should give him some money for his gifts. I extended 8 anas to the Kabuli wala. Kabuli wala took the 8 anas. Wo 8 ane us time ke, ye story 20th century mein hai. To us time ke 8 ane kafi bada amount tha. But thodi der baad jab aata hai to wo 8 ane ka ek bahut bada prakaran, bahut bada discussion ghar mein shuru rehta hai, because that Kabuli wala refuses to keep that money which he has in exchange of what he has gifted to Mini, and he slowly gives that money back to Mini. Or Mini's mother discovers that Mini is having 8 anas, aur wo ekdam se astonished ho jati hai, dar jati hai ki meri choti si 5 saal ki bachchi ke paas 8 anas kaise aaye. But to put everything straight, he reaches there on time and he explains that no, she doesn't have the money. मैंने अपने आप जब काबुली वाले को दिया था और उसने इसको वापस दिया, तब उसकी मम्मी और हैरान होती है. How come? The काबुली वाला gives her some nuts and raisins. Mini becomes happy from next day.
The Kabuliwala often visits her and he gives her something to eat. They crack jokes and laugh and enjoy. This sort of bond of friendship is established between Kabuliwala and Mini. But to mention that in Mini, he sees his own daughter. Mini ke roop mein wo apni khud ki ek beti dekhta hai. ये एक और टाइप की फ्रेंडशिप काबुलीवाला में हमको बताया है, जहां एक मिडिल एज काबुलीवाला और एक 5-year-old गर्ल में अच्छा रैपो बना हुआ है, अच्छी दोस्ती बनी हुई है. फर्स्ट टाइम शी इज फ्राइटेंड, बट लेटर ऑन शी रिलैक्सेस एंड गेट्स यूज्ड टू द आइडिया दैट यस ही इज लिसनिंग टू व्हाटएवर, बिकॉज मिनी हैज अ हैबिट ऑफ चैटरिंग, ऑफ टॉकिंग नॉन स्टॉप, और काबुलीवाला इज अ पेशेंट लिसनर. बहुत ध्यान से धीरे से बैठ के वो उसकी बातें सुनता रहता है. वो भोला वाली बात भी सुनता है, पानी वाली बात भी सुनता है, और उस पानी वाली बात से काबुली वाले ने बोला है कि मेरे झोले में एक छोटा सा हाथी है, एलिफेंट है. तब मिनी को लगता है ऐसा एलिफेंट जो कि आकाश में बैठ के बारिश देता है, पानी देता है. उसके मेंटल लेवल पे, उसके छोटे से दिमाग पे, मिनी के इम्प्रिंट में ही इज लाइक अ फ्रेंड, एंड दैट इज अ वेरी ऑड फ्रेंडशिप विच इज डेवलप बिटवीन दिस टू. काबुलीवालास एंड मिनीस फ्रेंडशिप वॉज फार अवे फ्रॉम दिस वर्ल्ड. वन वॉज अ स्मॉल गर्ल ऑफ 5 years एंड अनदर वॉज अ बिग मैन ऑफ अ फादर्स एज, बट दे हैड अ ग्रेट फ्रेंडशिप. कुछ थीम ओरिएंटेड अगर अपन बात करेंगे ये चैप्टर में, दिस फ्रेंडशिप इज अ थीम ओरिएंटेड सब्जेक्ट, जहां हम देखेंगे कि राइटर ने कोशिश की है कि मिनी के फादर को और काबुली वाले को, दोनों को सेम एज का बताने की कोशिश की, मिडिल एज मैन, और दोनों का अफेक्शन एक छोटी बच्ची के लिए, मे बी कीपिंग इन माइंड देयर ओन स्मॉल डॉटर्स, अच्छे से बताया है. दूसरा, काबुली वाले का डिस्क्रिप्शन ऐसा है कि ही इज ट्रीटेड एज एन आउटसाइडर बिकॉज काबुल से आया है, डाउटफुल पर्सनैलिटी है, कभी उसके कैरेक्टर पे डाउट किया जाता है मिनी के मदर से, बट कभी ऐसा भी लगता है कि ये अगर आउटसाइडर है तो अट्रैक्शन फॉर हिज प्लेस वेर ही स्टेज अफगानिस्तान इज ऑलवेज मेंशन इन द टेक्स्ट. 2 times इट इज मेंशन. वो जो रास्ते से आता होगा, पहाड़ियां क्रॉस करके आता होगा, मर्चेंडाइज लेके आता होगा, बहुत सारे ऊंटों की सवारी करके आता होगा, दैट सॉर्ट ऑफ थिंग इज ऑलवेज शोन इन द टेक्स्ट टू मेक इट वेरी प्रैक्टिकल कि ही इज अ सोर्स ऑफ अट्रैक्शन टू द राइटर ऑल्सो. वेर ही कम्स फ्रॉम, काबुल से आता है क्या, क्या क्या लेके आता होगा, पीछे उसकी कोई फैमिली है क्या, उसकी फैमिली में उसको साल में एक ही बार जाना मिलता है तो फैमिली को मिस करता होगा क्या, ये सब चीजें कॉन्करेंट चलती रहती है, पीछे स्टोरी के साथ साथ चलती रहती है. द टू ऑफ देम मेट प्रैक्टिकली एवरी डे. दोनों है ना करीब हर रोज मिलते हैं, हर दिन मिलते हैं, और ऐसा नहीं कि वो रोज उसको कुछ सामान देता है, बट काबुली वाले को हो सकता है जाते जाते मिनी की याद आ जाती, वो आता है उससे मिलता है, एंड इट इज परफेक्टली ओके विद द राइटर ऑल्सो, नैरेटर ऑल्सो, एंड विद हिज वाइफ ऑल्सो, बिकॉज ही इज अ रेगुलर फीचर. रोज आने वाला काबुली वाला एक रोज दिखने वाला फेमिलियर फेस, फ्रेंडली फेस उस घर में हो जाता है. पेशेंट लिसनर उसकी एक क्वालिटी है काबुली वाले की, बहुत पेशेंटली वो मिनी का प्रैटल अच्छे से लिसन करता है टू मिनीस टिटल टैटल. टिटल टैटल उसकी बड़बड़, उसकी छोटी छोटी बातें जो कि वो हमेशा कोशिश करती है कि मम्मी सुने, पापा सुने, पापा सुन लेते हैं, पर हो सकता काबुली वाला इतने अच्छे से सुनता होगा और उसका जवाब भी हंसते हंसते मिनी को देता होगा, और इसके बदले में वो उसको बहुत सारे लोड्स ऑफ नट्स एंड रेजिन्स देते थे. काबुली वाला एंटरटेन मिनी विद स्टोरीज ऑफ हिज मदर लैंड. और एक चीज थी, काबुली वाला अपने वहां की, अफगानिस्तान की, काबुल की स्टोरीज मिनी के साथ शेयर करते थे, जो मिनी को बहुत पसंद आती थी. मिनी ऑल्सो यूज्ड टू लिसन. मिनी को भी बहुत अच्छा उनकी बातें, उनकी बातचीत लगती थी. एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज इन दोनों के बीच में कभी तो भी हुई रहती. मिनी को वो जैसे एट दैट टाइम India had that culture of marrying off daughters at a very young age, tender age. Mini ki age वैसे marriage ki nahi thi, but keeping in mind that background, Kabuli wala usko hamesha puchta tha, when will you go to your father-in-law's house? Father-in-law house is used as a euphemism here.
बिकॉज इट हैज डबल मीनिंग. डबल मीनिंग कौन सी चीज यूज की है, जो एक फादर इन लॉ यानी सच में ससुराल, और दूसरा फादर इन लॉ यानी पुलिस स्टेशन थाना, थाने को भी, थानेदार को ससुरा ससुर, या थाने को पुलिस स्टेशन को फादर इन लॉ ससुराल ऐसा करके बोला जाता है. तो मिनी के फादर को मालूम था कि इनके इसमें वो लैंग्वेज यानी थानेदार से रिलेटेड होगी, और हमारे लैंग्वेज में फादर इन लॉ यानी ससुराल, सिंपल. तो इट इज यूज्ड अगेन एंड अगेन टू टाइम्स इन द स्टोरी. स्टार्टिंग में एक बार मजाक में जब दोनों एक दूसरे को यूज करते, और हम आगे देखेंगे कि कब यूज किया जाता है फादर इन लॉ का. ये बैकग्राउंड समझना स्टूडेंट्स इज वेरी नेसेसरी, क्योंकि फादर इन लॉ का समझ मिनी के हिसाब से बहुत इनोसेंट सा है, और काबुली वाले के हिसाब से पुलिस स्टेशन है, और हमारे हिसाब से इट इज अ सिंपल मीनिंग. सो वाइल मिनी नोइंग नथिंग अबाउट इट वुड एंजॉय पिक्चरिंग अ पुअर रिलेटिव व्हेन काबुली वाला नरेट्स हर, आई विल थ्रैश माय फादर इन लॉ, मैं अपने फादर इन लॉ को मारूंगा, ऐसा करके काबुली वाला जब बोलता था तो मिनी को ऐसा लगता था कोई होगा रिलेटिव, उसको तो ससुराल और ससुर का भी मीनिंग नहीं समझता था. इतनी यंग और इनोसेंट एज में मिनी हमारी कैरेक्टर बताई गई है. मिनी'स मदर रमा वॉज अगेंस्ट द ग्रोइंग कंपेनियनशिप बिटवीन हर डॉटर एंड द काबुली वाला, एंड फियर्ड ही वुड किडनैप मिनी वन डे एंड सेल हर ऑफ एज अ स्लेव. मैंने दो इंसिडेंट्स बताए मिनी की मदर का मेंशन, एक तो एटानास का जो किस्सा हो गया था, दूसरा उसको हमेशा लगता था ये काबुली वाला कहीं मेरी बेटी को किडनैप करके ना ले जाए और काबुल में एज अ स्लेव ना यूज करे, तो इसीलिए वो हमेशा डरती थी, और शी यूज टू बी अ बिट वरीड जब कभी ये दोनों अच्छे से दोस्ती इंजॉय कर रहे, अच्छे से बैठे है, एंड दैट फियर really turns out to be true in the real sense of the word. ये जो डर उसकी मम्मी का है, story में unfold होता है आगे जाके अलग नजरिए से, शायद एक pre-notion जो हमारे mind में रहता है वो किस तरीके से ये story में unfold होता है, we'll see it later on. Now we'll move ahead and we'll see that काबुली वाला का misfortune कैसे होता है. Story आगे बढ़ती है, ये दोनों का rapport चल रहा है. He is coming regularly to meet Mini. They are having a very strong bond of friendship. इनकी दोस्ती अच्छी चल रही है, अच्छे किस्म से ये लोग आगे बढ़ रहे हैं, और बहुत ज्यादा इनमें बातचीत का इंटरेक्शन हो रहा है, बातचीत हो रही है. बट काबुली वाला का एक मिसफॉर्चून होता है जो स्टोरी को आगे बढ़ाता है. काबुली वाला साल में एक बार अपने कर्ज, हो सकता उसने सबको उधारी पे सामान दिया हो, कुछ शॉल्स बेचता था वो, कुछ और मर्चेंडाइज बेचता था, बिकॉज ही इज अ मर्चेंट फ्रॉम काबुल. वो अपना सामान बेचने के बाद साल में एक ही बार सब लोगों से अपनी उधारी वसूल करने के लिए निकलता था, और उधारी वसूल करने के लिए वो इसलिए निकलता था कि जब उसको पैसे मिल जाए तो वापस वो काबुल चले जाए, और काबुल जाके वो अपने फैमिली को, इतना साल भर दूर रहने के बाद जो भी हुआ है पैसे का, जो एक्सचेंज हुआ है, प्रॉफिट हुआ है, वो देने में उसको अच्छा लगे. बट ये क्या होता है मिसफॉर्चून, हम थोड़ा सा स्टोरी में आगे बढ़ते हैं. स्टोरी इज शॉर्ट स्टोरी बट इट इज अ बिट लेंथी. टेक्स्ट पूरा डिस्प्ले करके अगर हम एक एक पेज करें, आई कुड हैव डन दैट आल्सो वेरी इजीली. बट डियर स्टूडेंट्स, वी शुड नो दैट इट इज वेरी सिंपल इंग्लिश. दिस स्टोरी हैज वेरी सिंपल इंग्लिश एंड इट इज वेरी इजी टू अंडरस्टैंड. इफ यू हैव एनी डाउट्स, यू कीप दोस क्वेश्चंस इन माइंड. तुम्हारे पास जितने भी प्रश्न हैं, हम 5-10 मिनट रखेंगे तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर देने के लिए. तुम स्क्रीन पे टाइप करोगे एंड आई ट्राई टू आंसर इन दैट लिमिटेड टाइम. बट अगर इफ इट इज कंफर्टेबल, वी विल गो व्हाट इज द मिसफॉर्च्यून ऑफ काबुली वाला. एक डिजास्टर होता है जो उसको एकदम से स्ट्रक होता है. वो अरेस्ट हो जाता है काबुली वाला. क्यों अरेस्ट होता है? एक नेबर से जब वो पैसे लेने गया अपने उधार के, वो नेबर रिफ्यूज करता है. कोई शॉल के पैसे रहते हैं and he refuses to give him the money. अब ये है पठानी और इसके खून में है गर्मी. इसको ऐसा लगता है कि मेरे पैसे, अब वो कुछ दूसरे पैसे तो नहीं मांग रहा ना, उधारी तो नहीं मांग रहा, खुद के अधिकार के पैसे जब वो उसको मांगने गया, वो आदमी रिफ्यूज करता है कि आई डोंट ओ यू, मुझे तुम्हारी कोई उधारी नहीं देनी. इस चक्कर में रहते हुए काबुली वाला उसको शायद चाकू उठा के मारता है. वो चाकू उठा के मारने का एक
जो उसका छोटा सा एक्शन रहता है, दैट इज द डिजास्टर विच स्ट्रक द काबुलीवाला. ही वॉज अरेस्टेड एंड सेंटेंस टू सेवरल इयर्स ऑफ फॉर स्टैबिंग वन ऑफ हिज कस्टमर्स हु ओड हिम मनी. दिस इंसिडेंट लीव्स अ पावरफुल इम्पैक्ट ऑन आवर माइंड्स. बिकॉज वन डे व्हेन मिनी सीज स्ट्रीट में कुछ हलचल हो रही है, जोर से आवाज आ रही है, और वो झांक के दिखती है तो उसको काबुली वाला दिखता है. वो अपनी एक्साइटमेंट में उसको आवाज देती, शी डजंट नो कि पुलिस उसके साथ है, उसको हाथ बांध के ले जाया जा रहा है, उसके कपड़ों पे काफी सारा खून गिरा है. हो सकता है वाइल स्टैबिंग उसको उसका आदमी का ब्लड भी उसके ऊपर आया, मतलब उसने जानलेवा हमला किया है, दैट इज एन ऑफेंस. और इट इज शोन दैट ही इज कलेक्टिंग डेब्ट्स फ्रॉम कस्टमर्स, बट बिफोर रिटर्निंग he gets into a fight with someone who won't pay him and stabs the customer. This makes the police arrest Rehman and he has the chance to explain to the narrator what happened and where he is going. और यहाँ पे वो ससुराल वाली बात फिर से होती है. मिनी उसको पूछती है, क्या काबुली वाले तुम ससुराल जा रहे हो? Are you going to your father-in-law's house? Yes, yes, he says, I'm going to my father-in-law's house. Real sense में father-in-law, real sense में पुलिस चौकी जा रहा है, पुलिस स्टेशन जा रहा है. एंड आई एम गोइंग टू थ्रैश माय फादर इन लॉ, मैं पुलिस को मारूंगा. वो जो पहले, इससे पहले जो प्रेजेंटेशन में तुमने देखा था फादर इन लॉ का रेफरेंस, यहाँ पे ठीक होता है कि हाँ, फादर इन लॉ हैज डबल मीनिंग, वो ससुराल वाली बात और ये ससुराल वाली बात. ही हैज टू बी इम्प्रिजन फॉर हिज अटेम्प्ट टू मर्डर, और ये एक एपिसोड उसका मिसफॉर्चून रहता है. बट उसको इतना चांस मिलता है कि जाने के पहले नैरेटर को एक एक्सप्लेन कर सके कि इट्स नॉट माय फॉल्ट, फॉर नो फॉल्ट ऑफ माइन दिस इंसिडेंट हैपेंड, बट सिंस ही इज इन आर कंट्री, कंट्री के रूल्स एंड रेगुलेशंस में उसको इम्प्रिजन किया जाता है, उसको जेल में रखा जाता है. और कुछ साल बीत जाते हैं, काफी लंबे समय तक ये बात सबके जहन से, दिमाग से निकल जाती है. मिनी वॉज अ स्मॉल 5-year-old गर्ल. इम्प्रिजनमेंट उसको 8-9 साल के होते हैं. 8-9 साल, 8-9 years is a long period. मिनी उस टाइम में बड़ी हो जाती है. एंड नरेटर ऑल्सो सेज दैट इन द मीन टाइम वी फॉरगॉट कम्प्लीटली, हम सब भूल चुके थे काबुली वाला के बारे में. और अब वक्त आता है, स्टोरी एक लीप लेती है आफ्टर 8 years when मिनी इज अबाउट टू गेट मैरिड. शी इज नाउ अ यंग गर्ल. And she is getting married on that day and narrator is very much depressed, sad. उसको अच्छा नहीं लग रहा कि आज के दिन उसकी बेटी पराई हो जाएगी और शादी हो जाएगी. अब इस चक्कर में हम देखते हैं थोड़ा सा टेक्स्चुअल इसमें कि मिडल ऑफ जनवरी में ये सब हुआ था, टाइम पास हो गया था, ही वॉज फॉरगॉटन. हमारा अकस्टम वर्क अकस्टम प्लेस से चल रहा था. Free mountaineer spending in years in prison seldom or never occurred to me. And Mini got her new friends, so she completely forgot about Kabuliwala. Narrator says that I'm ashamed to say that Mini completely forgets about Kabuliwala. Years had passed away. It was once more autumn and we had made arrangements for a Mini's wedding. हमने Mini की शादी के लिए तैयारियां की थी. With Durga returning to Kailash, the light of her home also would depart to her husband's house and leave her father's in shadow. एक फादर का एक इधर सैड वाला डिस्क्रिप्शन दिया है कि जैसे दुर्गा अपने घर कैलाश, हमारी बेटी ससुराल जाएगी. And it was Mini's wedding. Morning अच्छी ब्राइट रहती है और after the rains, autumn का दिन है and it is street is washed clean. And अचानक क्या होता है, कलकत्ता लेन्स में से किसी की ना म्यूजिक की आवाज, भैरवी की आवाज, शहनाई की आवाज गूंजती हुई, बहुत अच्छी लग रही है क्योंकि हमारे घर में शहनाई बज रही है. मिनी इज अबाउट टू गेट मैरिड एंड माय मिनी वाज टू बी मैरिड दैट नाइट, सेज द प्राउड फादर. व्हेन ही इज फ्रीड फ्रॉम जेल एट फर्स्ट ही गोज टू विजिट मिनी सरप्राइजिंगली. काबुली वाला जेल से छूटते बराबर उसको ऐसा लगता है कि चलो अपनी मिनी को जाके मिले. मे बी इन हिज बैक ऑफ हिज माइंड उसको कहीं लगता है कि मिनी इज स्टिल दैट 5-year-old गर्ल, स्टिल वो छोटी सी बच्ची है. और वो मिलने जब जाता है तो शादी का ही दिन रहता है, तो नैरेटर इज टेकन अबैक. उसको ऐसा लगता है ऑफ ऑल डेज काबुली वाले को पहचानने में उसको तकलीफ होती है क्योंकि काबुली वाला इज बिट आउट ऑफ प्रिजन ना,
तो कपड़े भी ठीक से नहीं है, हालत भी अच्छी नहीं है, थोड़ा सा वो बहुत पैथेटिक स्टेट में है. एंड ही इज आस्किंग दैट सर कैन आई मीट मिनी. तो फादर को लगता है कि आज एक कैदी से अपनी बेटी को मिलने के लिए मैं कैसे हाँ बोलूं, और इसलिए भी हाँ नहीं बोलना चाहता है क्योंकि आज उसकी बेटी की शादी है. तो शगुन अपशगुन का कुछ उनके दिमाग में आता है. ही थिंक्स दैट टुडे इज नॉट द राइट टाइम दैट मिनी शुड मीट काबुलीवाला. ऐसा तो है नहीं कि काबुलीवाले को देखते बराबर मिनी खुश हो जाएगी. हो सकता मिनी की मेमोरी में काबुलीवाला कहीं है ही नहीं, चयन में है ही नहीं. बट सिंस इट इज द वेडिंग डे ही इजंट अलाउड टू विजिट हर व्हेन ही शोज द हैंड इम्प्रेशन. बट फादर को रिफ्यूज करने के बाद वो जाने लगता है ना, तो नैरेटर फील्स अ बिट सैड कि मैं क्यों इसको मना कर रहा हूँ. वापस उसको बुलाता है. बुलाने की कोशिश करूं क्या, शुड आई कॉल हिम बैक. तो काबुली वाला टेक्स आउट अ फोल्डेड पीस ऑफ पेपर फ्रॉम हिज पॉकेट. इट इज वेरी डर्टी एंड इट हैज ऑलमोस्ट बी टोन. एक छोटा सा चिंदी का टुकड़े का कुछ कागज का एक टुकड़ा अपने जेब से वो निकालता है और नैरेटर को बताता है मिनी के फादर को कि ये देखो क्या है. उस पे एक छोटी सी बच्ची का हैंड इम्प्रेशन है, हाथ का प्रिंट है वो पेपर पे. और वो बताता है कि ये मेरी खुद की बच्ची का हैंड प्रिंट है. मैं फोटो लेके, उस टाइम फोटो का कोई सिस्टम नहीं था, फोटोज लेके लोग घूमते नहीं थे, पर अपनी बच्ची की याददाश्त याद रखने के लिए, याद ताजा रखने के लिए उसके हाथ का एक छोटा सा प्रिंट लेके काबुली वाला घूम रहा है. एंड दिस आफ्टर शोइंग टू द नैरेटर ही फील्स वेरी सैड एंड ही अलाउज हिम दैट यू कैन मीट मिनी. Writer permits him to meet Minnie, who is in a wedding dress. Seeing her, Kabuliwala becomes a bit emotional. वो सोच रहा था कि मिनी छोटी सी होगी, एक दुल्हन के वेश में मिनी को देख के वो थोड़ा सा और नर्वस हो जाता है काबुलीवाला. उसको कहीं तो भी डिस्टेंट लैंड में काबुल में अपनी छोटी सी बच्ची की याद आती है. 8 साल उसने यहाँ पे विदाउट नो राइम और रीजन प्रिजन में अपने कंट्री में बिताया था. अब वापस अपने देश जाएगा, अपनी बेटी से मिलेगा. हो सकता उसकी बेटी भी इसके जैसी बड़ी हो गई होगी. जिस छोटी बच्ची का हाथ का प्रिंट लेके मैं घूम रहा हूँ वो भी अभी शादी की उम्र में होगी. ही बिकम्स अ बिट इमोशनल एंड काबुली वाला इज रिमाइंडेड ऑफ हिज ओन डॉटर इन डिस्टेंट माउंटेन होम. पहाड़ों के बीच में उसका छोटा सा घर, उसकी छोटी सी बेटी भी अब बड़ी हो गई होगी, ऐसा काबुली वाला को महसूस होता. ही फील्स इन दैट वे and that yes, he should go back to his daughter and meet his family after such a long time. Sorry, I think I was offline, and we were on the last slide. And there is a connectivity problem today, friends, students. We can so disaster struck the Kabuliwala. He was arrested and sentenced to several years of prison for stabbing one of his customers. वापस जब आता है तो उसको एक्सप्लेन करना, अपनी मिनी को मिलने की बहुत इच्छा रहती है. वो मिनी को मिलने चाहता है बट ही इज फ्रीड फ्रॉम जेल. ही विजिट्स मिनी सरप्राइजिंगली एंड वी सी दैट
they have a very good rapport, but Mini doesn't recognize him. Mini ko usko recognize karne ka shayad ichha bhi nahi hai, ya wo bhul gayi hai, choti si bachchi rehti hai na. काबुली वाले को वापस काबुल जाना है, अपने लोगों से मिलना है, अपने घर वापस जाना है. तो नैरेटर अपने तरफ से एक बड़ा नोट, एक बड़ा करेंसी का नोट उसको देता है. टेक दिस मनी एंड गो बैक टू काबुल वेयर योर डॉटर इज वेटिंग फॉर यू वेयर हिज वर्ड्स. अब इतना बड़ा नोट शादी के खर्चों में अगर मैं काबुली वाले को दे रहा हूं, फादर नोस के ही विल हैव टू कर्टल सर्टन एक्सपेंसेस. लाइट्स का जो अरेंजमेंट किया था वो कर्टल करना पड़ेगा, और बैंड, मिलिट्री बैंड बुलाने वाला था वो भी कर्टल करना पड़ेगा, क्योंकि दे आर एरिस्टोक्रेट मिडिल क्लास फैमिली, बट स्टिल एक्सपेंसेस रिस्ट्रिक्टेड है और वो टाइम पे पैसे की थोड़ी सी शॉर्टेज. बट मुझे ऐसा लगा फादर ऑफ मिनी सेज कि मैं अपनी बेटी, मेरे पास है ये, अपनी बेटी को इतने सालों से विदाउट एनी रीजन नहीं मिला, तो अगर ये वापस जाएगा तो उसकी बेटी के कुछ हिस्से में पैसे आएंगे और वो खर्चा कर सकेगा. एंड इस चक्कर में उसकी इंसानियत बताई है फादर की, कि पैसे से वो शेयर कर रहा है, पैसे उसको दे रहा है, पर अपने एक्सपेंसेस कटल कर रहा है, शादी के कुछ खर्चे कम करेगा, बट इट्स ओके ही सेज, ठीक है मेरे कुछ एक्सपेंसेस कटेल हो जाएंगे, बट इट इज बेटर कि एक फादर अपनी बेटी को मिल सकेगा इन अफगानिस्तान, काबुल में वापस जाके. अगर हम थोड़ा सा एक क्विक रिफ्लेक्शन ले इसकी समरी पे, तो वील कम टू नो दैट एक्सैक्टली देर आर थीम्स दैट द नरेटर एंड काबुली वाला शेयर टूगेदर. दे आर शोन द मिरर कैरेक्टर ऑफ ईच अदर. Both are storytellers, both try to listen to their daughters, and both are fathers. And the worst fears of Mini's mother also comes alive. Usko bhi, Mini ki mummy ko bhi aisa lagta hai ki main jo sochti thi ki dar, ye aadmi theek nahi hai, inka kuch achha nahi hai, but wo bhi is tarike se acche se ho jata. So let's move ahead. Agar, if I have completed, and if I think my students who have logged in have understood the text, let us see if you can choose the correct answer from the options given below. Kabuliwala was a seller from Kabul, a child kidnapper, a beggar. And what did Kabuliwala used to offer Mini? You can answer in your box, and you can see that for one, you can put number A, B, C. For B, you can put number A, B, C. Like this, if you can answer, I will come to know. एक जानकारी हो जाती है कि अभी मैंने काबुली वाला कंप्लीट किया, रविंद्रनाथ टैगोर का इतना अच्छा शॉर्ट स्टोरी कंप्लीट किया. तो स्टूडेंट्स वेर अटेंटिव, और स्टूडेंट्स एटलीस्ट गॉट टू नो वॉट एग्जैक्टली द काबुली वाला स्टोरी हैज टू से. मैडम, प्रिया मैडम, sorry for the interruption, but let me facilitate this. And your students have started answering. There are many answers. Number one, Nikita Devgude, Mamta Kokade, Deepika Joshi, Bhagyashree Madavi, all are saying number one. Prachi Vanjari is saying seller from Kabul, seller from Kabul. They've all answered one. Okay? So they're all following. Good. And what did Kabuliwala used to offer Mini? You have to give them some time. They will answer. Monali Bahadur has replied number two for this. B, two she has said. The others are still on the first question. Actually, I think Bahadur should give an extra certificate. She is always very ready to reply correct answers. Okay. Again, Bhagyashree Madavi also has replied two. Rahul Kinekar is saying two. Pranjali Raut has said two. Ashu Tagde, B2. So they are following you. Bang on. You have done it successfully. Sudama Pandey, Dayanand College has said two. All answers have come to B2. Is it right? Is it the right answer for them? Yes, for the question? It is correct. Okay. Then you can proceed with the other ones if you have more questions for them. Yes, Mini was under the belief that Kabuliwala sells pots and utensils. Kabuliwala was a wise old storyteller, and Kabuliwala carries a bag with 2-3 children in it like herself. Give them a little time because they will have to answer.
third, they can answer third question. Yeah, they're answering. See? They have, one is answered already. Monali Bahadur is C3. Monica Mishram, C3. Pranjali Raut, Prachi Vanjari, Urmila Yole, all are saying C3. Gunjan Sirsam, Pallavi Mudliyar. It is correct. Then it is correct. Yeah. Tanika, Tanya Jaykalyani, all are saying C3. Then we have one more. What did Kabuliwala usually do every year in January? Go house to house collecting his debts, visit his father-in-law's house, share jokes with Minnie and friends. We have to give them 1 minute's time at least. Yes, because yes. There's a slight lag between Zoom and YouTube. Students, you have to answer for the fourth question now. D. They're still on the third question. They want yes. to... One has answered. Monica Mishram, Bangon. She has said D1. And Poonam Zawania saying 1. Mamta Kokade 1. Monali Bahadure writes D1. Bhagishri Madhavi 1. Amisha Tirpure 1. Simran Pathan is writing 2. So, madam, you have to say which is the right answer. Somebody is saying Aishu Parwani D3. Okay, someone came with 2 also. Visit yeah. his father-in-law's house. So, I will have to explain this again. Father-in-law is a bit confusing thing, na? Yeah. It has a double meaning in the story itself. So, most of them have said 1. And there are few answers with the 2 and some with 3 also. So, you'll have to clarify. It is, of course, 1. Okay. Answer is 1. Every year in January, Kabuliwala had to collect his debts. The reason being, students, he used to go once back to Kabul and he used to give all his things. Udhari mein bolo ya baad mein paise le lega, is hisab se paise baad mein jama karne ke liye ek hi baar sabke ghar jata tha. Aur wohi episode karte waqt uska ek jo customer hai usko refuse karta hai ki I don't owe you any money. मेरे को तुमको कुछ पैसे नहीं देना. उस चक्कर में वो बेचारा उसको हिट करता है एंड ही गेट्स द ब्लो ऑफ बीइंग इम्प्रिजन्ड. जेल में जाने की नौबत आती है. ये कुछ है स्टूडेंट्स के लिए. इट इज जस्ट दैट दे कैन टेक दिस एज अ स्टडी मटेरियल. काबुलीवाला का सिंपल आंसर है ही इज अ ड्राई फ्रूट सेलर फ्रॉम काबुल. And there is a story going in the story where the narrator is mentioning about his novel Pratap Singh and Kanchalata. They were going to elope in the 17th chapter of the novel. So, jab aisa question aata hai na ki who were going to elope in the 17th chapter, his story in the story. He's a writer. The narrator is a writer. So, he's writing. So, students, this is a mention where we couldn't go at length. अगर हम पूरा चैप्टर लेते थे तो हमको ये कंचन लता और प्रताप सिंह की स्टोरी मालूम रहती है. हमेशा उसके फादर को स्टोरी लिखते लिखते बीच में बच्चे इंटरप्शन करते, बच्ची उसकी बेटी, और वो उनको ऐसा लगता है कि मेरे को आज ये स्टोरी एंड करनी मिलेगी कि नहीं मिलेगी. वुड आई बी एबल टू कम्प्लीट द स्टोरी और नॉट. ही ऑलवेज हैज दैट अनइजी फीलिंग. एंड एक जो चीज है बोलने वाली, मिनी रामदयाल डोरकीपर को क्या बोलती है, उसका बोलना क्रो के प्रोनाउंस करके उस तरीके से वो मेंशनिंग वर्थ मेंशनिंग है विच आई हैव टेकन हर बिलीव्स एंड हर इनिशियली ओनली आई हैड टेकन दिस. एंड व्हाट डिड मिनी टेल हर फादर अबाउट भोला. मिनी सेड दैट अकॉर्डिंग टू भोला देयर वाज एन एलिफेंट इन द क्लाउड्स ब्लोइंग वाटर आउट ऑफ हिज ट्रंक एंड दैट इज व्हाई इट रेन्ड. भोला ने उसको कभी तो भी मिनी के छोटे से दिमाग में डाला था कि बारिश कैसे आती है. एक छोटा सा हाथी का बच्चा है बादलों में बैठा हुआ और वो हमेशा अपने ट्रंक से पानी फेंकता है, उससे हमको बारिश मिलती है. और वही एलिफेंट काबुलीवाला क्या बोलता है मिनी को कन्विंस करने के लिए कि मेरे झोले में बच्चे नहीं है, एक छोटा सा हाथी का बच्चा है. मैं बच्चे उठाने वाला काबुलीवाला नहीं हूं, मैं छोटा सा हाथी का बच्चा लेके घूमता हूँ. और वही हाथी का बच्चा अपने तरीके से ये करता है, अपने तरीके से बारिश करता है, ऐसा वो मिनी को एक्सप्लेन करता है. एंड हाउ डिड काबुलीवाला ओवरकम मिनी फर्स्ट टेरर. फर्स्ट टेरर अपने को बताया है मिनी का, जब मिनी को काबुलीवाले की आवाज आती है और वो दौड़ते हुए उसको आवाज देने को जाती है तो
उसको ऐसा लगता है कि ये पठान सूट में अलग टाइप के अटायर में ये कौन सा आदमी है जिसको मैंने आवाज दे दी. उस समय उसका फियर नहीं जाता, बट लेटर ऑन व्हेन दे बिकम फ्रेंड्स, आई थिंक वो ओवरकम कैसे होता उसका टेरर, नट्स एंड रेजिन्स से. उसको किसी तरीके से, जैसे बच्चे चॉकलेट से कन्विंस हो जाते, बच्चे किसी और तरीके से कन्विंस हो जाते, यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स, नट्स और किसमिस से वो उसको कन्विंस कर लेता है और फ्रेंड्स बन जाते हैं. Amongst men of Kabuliwala's class, what is the meaning of father-in-law's house? There are two meanings of father-in-law, as we have discussed here. मैंने पहले भी बताया था, ससुराल जाने का meaning ऐसा लिया जाता है, police station, जो Kabuliwala के class में, यानी Kabuliwala type के लोग use करते हैं, उनकी language में. It is a meaning for jail. It actually means jail. The place where we are well cared for at no expense to ourselves. What did the narrator give Kabuliwala and why? Occasion thi, Mini ki wedding thi, wo milne aaya aur ek currency ka note de diya. Kyun diya? Uske paas bahut sare paise hai, isliye nahi diya. Wo Mini ka friend hai, isliye nahi diya. 8 saal se jail mein pada hua aadmi, aaj abhi wapas apne देश जाएगा, काबुल जाएगा, तो अपनी बेटी जो कि छोटी से बड़ी हो गई होगी उसकी शादी में कुछ मदद बोलो, या वो बेटी को देने के लिए उसने उसको पैसे दिए. सो दिस इज सम मोर इनपुट्स इनटू द टोटल स्टोरी विच वी हैव डन. दिस काबुलीवाला एंड मिनी फ्रेंडशिप वॉज फार अवे फ्रॉम दिस वर्ल्ड. वन वॉज अ स्मॉल गर्ल ऑफ 5 years एंड अनदर वॉज अ बिग मैन उसके फादर के एज का, पर उन दोनों में बहुत अच्छा रैपो, बहुत अच्छी दोस्ती बनी हुई है. हर दिन आता था काबुलीवाला, उसको नट्स देता था और दोनों एक दूसरे से बहुत देर तक बातचीत करते थे, क्रैकिंग द सेम जोक, सिली सिली जोक्स पे हंसना, ससुराल जाना है क्या, बारिश हो रही क्या, इस टाइप के जोक्स पे लाइट लाइट में दोनों की दोस्ती मेंटेन रहती थी. Anyone who is a big man, even a father, would not laugh on the same joke of his daughter. But yes, Kabuliwala did. Itna patient father tha ki ho sakta Mini ke father bhi wohi wohi joke pe roj na hase, but Kabuliwala uski har joke pe interest dikhata tha, hasta tha. When Mini grew up and when she was going to marry, then Kabuliwala felt pity, sad for himself because he was father of a girl of Mini's age. And the readers come to know that Kabuliwala just treated Mini as his best friend and best daughter. तो ये जो है ये ओपन कब होता है, एंड ऑफ द स्टोरी, जब उनको लगता है कि ही जस्ट मिसेज हिज डॉटर. अपनी डॉटर को मिस करने के चक्कर में वो मिनी के साथ आके बैठता था, बात करता था, और कोई सस्पिशियस नेचर का नहीं था उसकी, और कोई आदत नहीं थी, बच्चे उठाने वाला तो था ही नहीं, और बुरा आदमी भी नहीं था, बहुत अच्छा दिल से बहुत साफ इंसान. अपनी बेटी को काबुल में छोड़ के आया, उसकी झलक उसको मिनी में दिखती थी, करके वो मिनी को मिलने आता है. ये मीटिंग के बारे में है, मिनी और अहमद की, जब वो जेल के बाद आता है, हैप्पी रिलेशनशिप है दोनों में, पेशेंट लिसनर है, और स्टोरीज उसकी मदरलैंड की बताता है. द लास्ट टाइम मिनी सीज हिम इज दैट ईयर व्हेन ही इज बीइंग टेकन अवे. इसलिए मिनी के मेमोरी में वो बिल्कुल काबुलीवाला नहीं रहता, क्योंकि उसने 5 साल की उम्र में सिर्फ उसको ले जाते हुए पुलिस से देखा है. तो जब काबुलीवाला भी मिनी को ब्राइडल ड्रेस में देखता है, वो सरप्राइज हो जाता है. A young woman he could not recognize. Mini was embarrassed when she thought of their long forgotten companionship and shied away. The Kabuliwala found it extremely difficult to reconcile with the reality. He had that thing in mind ki wo bachchi abhi choti si hogi, itni badi dhulan ke roop mein dekh ke wo bhi thoda sa jhijak jate hain. And Mini is also embarrassed ki usko kuch recollect nahi hota ki Kabuliwala kaun hai aur kya hai. इस तरीके से वी मूव टुवर्ड्स द एंड ऑफ आवर शॉर्ट स्टोरी बाय रविंद्रनाथ टैगोर, काबुलीवाला. एंड आई थिंक द स्टोरी वॉज वेरी मच क्लियर टू ऑल द स्टूडेंट्स हु हैव लॉग्ड इन. इट इज अ वेरी इंटरेस्टिंग वन ऑफ माई फेवरेट्स, एंड आई मेक इट अ पॉइंट टू मेक इट वेरी वेरी इंटरेस्टिंग. आई होप आई सक्सीडेड इन मेकिंग दिस एज सिंपल एज इट इज. थैंक यू. Back to Sujata ma'am. Yeah, Nihal sir will take over from here. Thank you very much, ma'am. You can stop sharing your screen first. Mm-hmm.
today's resource person, Dr. Priya Banjari ma'am. She is the principal and head of the department of English, Santaji Mahavidyalaya, Nagpur. She is a prolific writer, research scholar, and a very effective teacher. She has drawn the image of Kabuliwala in front of us through her wonderful and touching presentation. She has explained the contents of the story in a very lucid language so that it can be understood by students belonging to all the mediums. Thank you very much, ma'am, for your captivating presentation with interesting illustrations. I'm thankful to Sujata ma'am also, to all the teachers and all the students who have attended this online session on Kabuliwala. With this formal vote of thanks, with the permission of the chairman, this session comes to an end. Thank you very much. Thank you. Thank you.